क्या हुआ है? क्या हुआ है तुमको? भूख लगी है? नहीं लगी है? फिर क्यों चिल्ला रही हो सोना तुम इतना? देख लो, ये मेरी क्यूनी है, क्यूनी बाबू। ए सोना, क्या हुआ है मेरी क्यूनी को? और वो दोनों को देख लो, बिल्कुल दोनों है ना, बोलना नहीं चाहते हैं। मेरी इतनी सोना है जो बहुत बातें करती रहती है हमेशा। इससे कोई ना कोई बातें करो हमेशा मेरी सोना से, है ना सोना? ए सोना, टुक टुक कर दो, क्यों नहीं? टुक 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 कर दो, टुक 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 टुक। अब जो लोग भी देख रहे वीडियो को, लाइक कमेंट एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मेरी क्यूनी का वीडियो ज्यादा से ज्यादा आप लोग शेयर कीजिए। सभी लोग एक एक लाइक डन कर दीजिएगा जो लोग भी देख रहे हैं, और एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं सभी लोगों के कमेंट का रिप्लाई करूंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय। मिलते हैं फिर अगले न्यू ब्लॉग में। सोना कर दो बाय। सोना भी बहुत गुस्से में अभी नहीं बातें करेगी, तो चलिए बाय बाय।